हाँ तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है आकाश और आज मैं बहुत ही ख़तरनाक जगह पे आ रहा हूँ वीडियो बनाएंगे। तो यहाँ पे बहुत ही मस्त मस्त क्यूट क्यूट दो जानवर हैं। देखिए, आप देख सकते हैं। देखो, दिखाता हूँ, मैं अच्छे से दिखाता हूँ भाई। कुछ कुछ करो भाई, थोड़ा सीन बनाओ, माहौल बनाओ। और एक जानवर देखिए यहाँ पे है, ये हमारी बिस्तर पे विश्राम कर रहे हैं। प्यारे से क्यूट से जानवर है, शक्ल दिखाओ इनकी। हाँची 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 हाँची, क्यूटी पाई हो तुम यार, और तुम भी क्यूटी पाई हो। आई लव यू।